हेलो दोस्तों, आप देख सकते हैं मिक्सर मशीन लगा हुआ है और वो बूम प्रेशर लगा हुआ है। बुलेट ट्रेन का रेलवे स्टेशन बनाया जा रहा है। आप देख सकते हैं ये मुंबई का काम है। बुलेट ट्रेन का रेलवे स्टेशन बनाया जा रहा है। ये बूम प्रेशर लगा हुआ है। ये मेगा कंस्ट्रक्शन लाइन का है। देख सकते हैं ये रेलवे स्टेशन बनाया जा रहा है बुलेट ट्रेन का। ये 42 मीटर बूम प्रेशर लगा है। मिक्सर मशीन लगा हुआ है। ये रिमोट है, आप देख सकते हैं ये रिमोट है। 42 मीटर बूम प्रेशर का ये रिमोट है। अपना मोबाइल पे बनाई मैं कैमरा अच्छा नहीं है। कंस्ट्रक्शन में काम चल रहा है मुंबई में बुलेट ट्रेन का रेलवे स्टेशन।